क्या हुआ? गड्डी खराब हो गई? जी पेट्रोल खत्म हो गया। पेट्रोल? जी कोई बात नहीं। आप लोग कहाँ तक जा रहे हैं? एयरवेज तक। जी हमें कारगिल हेडक्वार्टर्स तक जाना है। अरे सर, इसकी बात छोड़ो यार, ये बताओ आप पीछे क्या ले जा रहे हो? गन्स, एम्यूनेशन, रॉकेट लॉन्चर्स, बुफोस, विस्फोटक। हाँ, जवान है साहब जी। जवान है। गुड मॉर्निंग। तेरी मिट्टी बुलाए तो ये दुनिया